दोस्तों, एक शानदार बकरा तैयार करने के लिए शौकीन बकरी पालक की सालों की मेहनत, लगन और पैसा लगता है। तब जाके शानदार पशु निखर के आता है। किसान के इस शौक को देख के काफी नए पशु प्रेमी भी इस शौक से जुड़ना चाहते हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है, कुछ लालची व्यापारी नए किसान की नादानी का फायदा उठाते हुए कट्टू माल को भी क्वालिटी का माल बता के बेच देते हैं। और जब साल भर मेहनत करने के बाद किसान को रिजल्ट नहीं मिलता तो ये शौक ही छोड़ देता है।